प्यारे बच्चों आज आपा क्लास 4 गणित दुनिया चैप्टर नंबर सेकंड दे बहुविकल्पीक प्रश्न करांगे यानी कि एमसीक्यूज करांगे चलो शुरू करते हैं बच्चों पहला सवाल है 573 227 तो आपा 573 ते 227 नु जोडांगे कितना होगा बच्चों 7+3 10 1 कैरी 7+1 8+8 ते 2 10 1 कैरी 5+1 6+6 ते 2 8 यानी कि कितना आ गया बच्चों 800 अपना आंसर किया आ गया बच्चों 800 सौ आ गया ओप्शन के ठीक है आगे देखो तो आधे रखे है अठ सौ अठाठ तीन सौ छत्ती तीन सौ छत्ती से की जोड़िए कि अठ सौ अठाठ हो जाए यानी यह मतलब कि आठ सौ आप जो तीन सौ छत्ती कटा देंगे आपको पता लग जाएगा भी किन्ने जोड़िए आ गया दो छे जो तीन तीन यानी कि किना आ गया पाँच सौ बत्ती आ गया बच्चों यानी कि आप की करिए पाँच सौ बत्ती इससे जोड़ दिए कि आजगा सौ बत्ती भी लिखना बच्चों पूरे ठीक है अगे देखो ठीक सौ कटाओ एक सौ पची सात सौ चो आप एक सौ पच्ची कटावे बच्चों छः हो गया 10 हो गया बच्चों आ दस हो गया आ गया दस सौ पांच गए पां नौ चो दो सात यानी पाँच सौ कि आ गया बच्चों पचहत्तर 500, सौ पचहत्तर पाँच सौ पचहत्तर बी ऑप्शन पाँच सौ पचहत्तर आगे देखो आठ सौ एक चो की घटाईए कि छः सौ दो आ जाए य मतलब कि आप आठ सौ एक चो आप छः सौ दो घटा के देख लीए आप सॉरी आप जोड़ के देख लीए तो अपन पता लग जाएगा भी कि नहीं नहीं एक मिनट घटा के देखा तो पता लग जाएगा भाई कि घटाने आपने चलो एक चो ज नहीं ये तो की करेंगे आ सत्त हो गए आ दस हो गए बच्चों आ नौ हो गए आह ग्यारह ग्यारह चो दो गए बच्चों नौ ठीक है नौ नौते एक एक सौ नड़िनवे किए बच्चों एक सौ नड़िनवे जो आप इस घटा देंगे तो की हो जूगा बच्चों आप आपू छौ दो मिल जूगा एक सौ नड़िनवे अगे देखो बच्चों तरवंजा गुणा अठ बराबर अठ देखो उरे तिरवंजा उठ है अठ तो अपन मिल गया जो उरे तिरवंजा होगा तो ही बराबर हो गए तो तिरवंजा ने सही ऑप्शन सत्त सौ छ सोलह चाहे की गुणा करिए कि सत सौ सोलह या जे जीरो करा तो जीरो हो जाएगी फिर तो एक करा फिर ही आऊगा ये ठीक है ऑप्शन नंबर बी पाँच सौ तिहत्तर जीरो गुणा करा किसी भी जीरो नाल गुणा करते बच्चों जीरो आ जाएगा ठीक है अगे आप उ छे सौ है किसी भी संख्या में एक गुणा कर दें उ संख्या रही है तो आप छे सौ एक न गुणा कराता छे सौ आऊगा सत गुणा हजार कि जाएगा बच्चों सत हजार ठीक है अगे तरवंजा गुणा ती तरव तर्मन्... तरवंजा गुणा ती कर दें बच्चों जीरो जीरो तीन तीन नौ पांच पंद्रह कि जीरो नौ एक पंद्रह सौ नब्बे पंद्रह सौ नब्बे जरा अपना उत्तर आए ठीक है अगे देखो एक सौ अठाई भाग सोलह एक सौ अठाई में आप सोलह न भाग करा तो कि आऊगा बच्चों देखो सोलह न अठ न गुणा करके देख देखते सोलह अठ ही कि अठ छ अड़ताली चार अठार बारह देखो अठ तो हो गया यह मतलब की है अठ आऊगा आ ऑप्शन ठीक है बच्चों आगे देख। एक सौ छब्बी भाग चौदह बराबर नौ बिच्च के भाजक है भाजक के बच्चों देखो कि आ ज भाग फल हो गया ठीक है आ जोड़ा भाज हो गया तो भाजक के हो गया बच्चों चौदह जोड़ा वो भाजक हो गया ठीक है अगर पंद्रह गुणा बारह प्लस अठ कि होगा बच्चों पंद्रह नो पह बारह नाल गुणा कर दे दस एक तीन जीरो अठ एक सौ अस्सी आ गया बच्चों एक सौ अस्सी जी जब अठ जोड़ा आ आजगा बच्चों एक सौ अठासी हो जूगा कि आ गया एक सौ अठासी ठीक है अगे देखो चौदह भाग एक ओ सॉरी पंद्रह सौ नौ भाग एक का ही आएगा बच्चों पंद्रह सौ नौ ही आएगा ठीक है ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ 22 ਦੂਜੀ ਵਿੱਚ 25 ਤੀਜੀ ਵਿੱਚ 23 ਚੌਥੀ ਵਿੱਚ 27 ਅਤੇ ਪੰਜਵੀਂ ਵਿੱਚ 23 ਬੱਚੇ ਹਨ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ ਬੱਚੇ ਦੱਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜੋੜ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜੋੜ 22 25 23 27 ਤੇ 23 ਜੋੜ ਕਰਦੇ ਆਂ 5 ਤੇ 2 7 ਤੇ 7 ਤੇ 3 10 10 ਤੇ 17 17 ਤੇ 3 2 ਦੋ ਕੈਰੀ 2 2 4 2 6 2 8 2 10 2 12 ਨਾ ਬੱਚੋ 120 100 b ਬੱਚੇ ਦੇ ਆਹ ਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ 16 ਨੰਬਰ ਸਵਾਲ 780 ਦੀ ਜੋੜੀ ਹੈ ਕਿ ਚਾਰ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣ ਜਾਏ ਚਾਰ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਸੰਖਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੱਚੋ 1000 ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤੋਂ 779 ਨੂੰ ਜੇ ਘਟਾ ਦੇਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਜੋੜੀ ਹੈ आ दस हो गया बच्चों आ दस हो गया आ गया आस हो गया नौ हो गया दस नौ गए एक नौ जो सत्त गए दो नौ जो सत्त गए दो सौ इक्कीस जो आप इससे दो सौ इक्की जोड़ देंगे तो है अपने को हजार आ आजुगा यानी कि चार अंक की छोटी तो छोटी संख्या मई महीने किन्ने घंटे होई वि किन्ने घंटे हो एक मई जोड़ा है कत्ती महीना होंगे एक दिन से चौबी घंटे होंगे दे। आप देखो चार चार ती बारह चौबी गुणा कर दें घंटे आ जाएंगे दो तीन दुनी छः चार चार सत सत सौ चाली घंटे होंगे ने ठीक है बच्चों क्योंकि एक दिन से चौबी घंटे कत्ती दिन कत्ती गुणा करके आपू पता लग जाएगा दो जीरो चार छ अंकों बनी चार अंक की व्डी तो व्डी और छोटी तो छोटी संख्या अंतर पता करना देखो बड़ी तो बड़ी बड़े तो ही शुरू करना मैं क्या सी छे चार दो जीरो छोटी तो छोटी है देखो जीरो आ गया इस तो आप इस बात दूजा छोटा कि जीरो दो है फिर जीरो फिर चार फिर छः यह अंतर पता कर दिया दस हो गया बच्चों आ एक हो गया दस तो छः के बच्चों चार आ फिर ग्यारह हो गया आन हो गया चार गए बच्चों सत तीन चार तरतालीस सौ चुहत्र यानी चार हज़ार सात 4374 ठीक है बच्चों आगे देखो तीन अंका दी छोटी तो छोटी है ते दो अंका दी बड्डी तो बड्डी संख्या ਦਾ গুণਨਫਲ ਪਤਾ ਕਰੋ देखो तीन अंका दी छोटी तो छोटी 100 ਹੋਊਗਾ ਸੌ ਹੋਊਗਾ ਤੇ ਬੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੋ ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੀ ਹੋਊਗਾ 99 ਹੋਊਗਾ ਇਹਦਾ গুণਨਫਲ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਇਹਦੀ ਗੁਣਾ ਕਰਨੀ ਤੇ 9900 ਹੋ ਜਾਊਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ 178 ਟਾਫੀਆਂ ਨੂੰ 15 ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬਰਾਬਰ-ਬਰਾਬਰ ਵੰਡਣੀ ਹੈ ਬਰਾਬਰ-ਬਰਾਬਰ ਵੰਡਣ ਦੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਬੱਚੋ ਭਾਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 178 ਮੰਡਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਕੀ ਕਿੰਨੀ ਟਾਫੀਆਂ ਬਚੀ ਉਹ ਦੱਸਣਾ 178 ਨੂੰ 15 ਨਾਲ ਭਾਗ ਕਰਾਂਗੇ 15 ਇੱਕਮ 15 ਆ ਦੋ ਆ ਗਿਆ 8 15 ਇੱਕਮ 15 ਕਿੰਨੀ ਬੱਚੋ 13 ਟਾਫੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਚ ਜਾਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਹੀ ਇਸੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ बाकी के अंदर, ठीक है तेरह ट्रॉफिया उन्नी गुणा तीन सौ बच्चों कि होगा उन्नी उन्नीस नीन गुणा करेंगे नौती सताई से ते, तीन तो ते दो सतवंजा तो दो जीरो आ रही कि आ गया सतवंजा सौ आ गया ठीक है दो सौ पच्ची कि गुणा करिए कि दो हज़ार दो सौ पाँह देखो बाकी दो सौ पच्ची ठीक है एक जीरो ही बद है तो आपूँ दस नाल गुणा कर देंगे तो की जाएगा बच्चों दो हज़ार दो सौ ठीक है बच्चों? ये तो डे एम सी क्यूज कंप्लीट हो गए ओके थैंक यू बच्चों।